ला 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 ला। और ये क्या ट्रेन, ये कहाँ जा रही है? देखना पड़ेगा कहाँ जा रही है। ट्रेन कहीं जा रही है, चलो इसे जाने दो। ये क्या डॉल घर के बाहर खड़ी है अपने, वाह। और ये क्या है, देखना पड़ेगा, चलो देखते हैं। और ये क्या कार है, वाह वेरी नाइस। देखो देखो बच्चों, ये कार कितनी अच्छी लग रही है। चलो अब इसे रोड पे चला। ओ नो, ये कार अब चलेगी रोड पे, देखते हैं कैसा लगता है रोड पे कार चलती है जब। चलो ट्रेन की पटरी पास करो जल्दी जल्दी कार। और ये चल रही हूँ ढूं ढूं ढूं, ये कार चली हमारी। देखो देखो बच्चों, ये देखो रोड पे कार कितनी तेज चल रही है, देखा आप सभी ने? इतनी तेज है ये भ्रम। ये क्या, ये तो गिर गई, गड्ढे में गिर गई, बड़े से गड्ढे में। फिर ट्रेन जा रही है टुकुर चुकुर चुकुर। और ये क्या है, ऑटो। लग तो ऑटो ही रहा है, ग्रीन कलर का ऑटो लग रहा है, और ऑटो ही है देखो तो। वाह वेरी नाइस। और ये देखो, चलो इसे भी रोड पे चलाना पड़ेगा। हम लोग इसे भी रोड पे चलाते हैं, और ट्रेन को जाने दो फिर निकालते हैं इसको। ये देखो, ये देखो रोड पे जा रहा है ऑटो। और इसको चला कौन रहा है? कोई चला रहा है, रेड कलर की शर्ट पहने बैठा है कोई। चलो चलो चलो, और तुम भी गिर जाओगे ओ धराम। ये भी ऑटो भी गिर गया। अब तीसरा व्हीकल कौन है देखते हैं। और ये क्या है, ये ट्रेन अभी भी जा रही है, इसको जाने दो। चलो तीसरा व्हीकल देखते हैं कौन सा है। और ये क्या निकला, ये तो एक रिक्शा है, वो भी बंदर चला रहा है रिक्शा। वाह वेरी नाइस। और रिक्शा देखो ऑटो चला रहा है, पहली बार मैंने देखा है कि कोई डॉगी चला रहा है। अब चलो इसको भी ले चलते हैं, ये देखते हैं रोड पे चला पाता है कि नहीं। देखो देखो बच्चों देखो, वाह कितना अच्छा लग रहा है। डॉगी देख भी इधर ही रहा है। चलो डॉगी तुम कहाँ जा रहे हो, तुम भी गिर गए। अब हमारे पास 3 व्हीकल पड़े हैं गड्ढे में। रोड से होते हुए देखो, फिर ट्रेन ये जा रही है। अब देखते हैं कौन सा व्हीकल है। अब देखते हैं हम लोग, ये क्या, यहाँ भी कुछ ऐसा ही लग रहा है। और ये क्या है, देखो देखो ये क्या, और इसके टायर दिख रहे हैं। बच्चों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और ये तो जंगल सफारी निकली, इसको भी चलाते हैं। हुन्नन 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 नन्नन। ये भी गिर गई, 4 व्हीकल गड्ढे में गिर चुके हैं देखो बच्चों। और एक हेलीकॉप्टर, और ये क्या कर रहा है, ये तो हेलीकॉप्टर है ना, मैंने सही सोचा। और ये इसका पंख है, चलो इसके पंख को लगा देते हैं। हेलीकॉप्टर की उड़ने की बारी है, पंख लगो ना, पंख क्यों नहीं लग रहे तुम। चलो अब इसे उड़ाते हैं, उड़ने लगो। ये देखो हेलीकॉप्टर उड़ रहा है, और ये भी रोड पे आ गया, हेलीकॉप्टर भी रोड पे चल लेता है। वाह बच्चे देखो वेरी नाइस। ये भी गिर गया नीचे, लो 5 व्हीकल हो गए हमारे नीचे जो पड़े हुए। अभी रोड पे देखते हुए, ये क्या 5 व्हीकल हो चुके हैं हमारे पास टोटल देखो बच्चों। अब देखते हैं अब कौन सा बचा है, कोई नहीं बचा। ये देखो डॉल अपने घर की रखवाली कर रही है। और ये एक ट्रैक्टर, ट्रैक्टर तुम कहाँ जा रहे थे जो यहाँ रुक गए हो। ये एक ट्राली हो गई, ट्रैक्टर ट्राली हो गई। और ये है एक हेलीकॉप्टर, हेलीकॉप्टर तुम कहाँ जा रहे थे। और ये क्या स्पाइडरमैन, स्पाइडरमैन तुम गोली चलाओ देखे कि। ये देखो स्पाइडरमैन गोली चला रहा है देखो भाई, वाह वेरी नाइस। ये देखो चलने भी लगा, किसको गोली मार रहे हो। अरे गोली मत मारो स्पाइडरमैन, अच्छा जंगल को गोली मार रहे हो, मारो मारो गोली मारो, इन सबको गोली मारो। डिशुम डिशुम डिशुम, सब लोग सबको मार दिया स्पाइडरमैन ने। सिर्फ बकरी को ही छोड़ा तुमने, बाकी सबको मार दिया। देखो देखो बच्चों, वाह वेरी नाइस। ओ नो नो नो, सिर्फ बकरी ही बची। बकरी तुम्हारी किस्मत अच्छी थी, अब तुम जाओ जाओ यहाँ से जाओ, जल्दी जाओ, वरना फिर तुमसे स्पाइडरमैन तुम्हें गोली मार दी। सिर्फ बच गई, स्पाइडरमैन ने सबको गोली मार दिया। वाह वेरी नाइस। अब तुम स्पाइडरमैन जाओ जाओ, थैंक यू तुम्हारा। और आप भी बच्चों चैनल सब्सक्राइब कर दो, लाइक भी बटन को ठोक दो।